तो हे गाइस, आ चुका है एक नया संडे और मैं आ चुका हूं भाई राजदीप मेरे इस चैनल पे टेक बाय पार्ट्स में, जहां पे मैं भाई हर संडे पीसी बिल्ड्स आपको बताता हूं आपके बजट के अनुसार। और भाई ये जो संडे है, इस संडे में बिल्ड करने वाला है 20,000 रुपीज़ का फुल पीसी बिल्ड, जहाँ पे मैं भाई मॉनिटर्स के साथ साथ भाई कीबोर्ड माउस इंक्लूड करने वाला हूँ 20,000 रुपीज़ के अंदर। तो भाई 20,000 के पीसी बिल्ड के लिए भाई 20 लाइक्स भाई मुझे अभी के अभी दिख जाना चाहिए वीडियो के ऊपर। और भाई मैं वीडियो के पहले ये बताना चाहता हूँ कि ये जो पीसी बिल्ड होने वाला है, ये भाई यहाँ पे भाई मैं टोटली देखने वाला हूँ कि अपग्रेडेबिलिटी आपके पास हो। मैं एक ऐसा पीसी बिल्कुल भी बिल्ड नहीं करना चाहता जहाँ पे भाई आप फ्यूचर में भाई अपग्रेड ना कर सको। तो इस चीज़ को मैं देख के भाई ये पीसी बिल्ड जो है करने वाला हूँ। तो भाई ये जो पीसी बिल्ड होने वाला बहुत ही ज़्यादा शानदार। इस पीसी में आप भाई थोड़े बहुत गेम्स खेल सकते हो, साथ ही साथ गाइस ऑफिस वर्क, कोडिंग या फिर भाई अगर छोटे मोटे वीडियो एडिटिंग जैसे फोटोशॉप वाले काम कर रहे हो तो इस पीसी में आप आराम से वो काम भी कर सकते हो। तो गाइस बिना किसी देरी के और फालतू बकबक किए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो भाई ये जो पीसी बिल्ड होने वाला है, यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ भाई AMD का एथेलॉन का 3000 जो प्रोसेसर है वो प्रोसेसर। ये प्रोसेसर मैं यहाँ पे क्यों यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि भाई ये जो प्रोसेसर है ये AM4 सॉकेट के ऊपर बेस्ड है। अगर आपको नहीं पता भाई AM4 सॉकेट क्या होता है, या फिर भाई अगर आपको चिपसेट्स के बारे में ज़्यादा नहीं पता राइजन के, तो भाई आप यहाँ पे आई बटन में दिए गए इस वीडियो को देख सकते हो, जहाँ पे मैंने राइजन का जो मदरबोर्ड है उसको पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं ये जो प्रोसेसर है इसको मैंने यहाँ पे क्यों चूज़ किया है। जो पहले ही बताया कि मैंने यहाँ पे AM4 सॉकेट के लिए इसको मेनली चूज़ किया है। एंड ये जो प्रोसेसर है ये एक तरफ से APU है, जहाँ पे आपको भाई ग्राफिक्स भाई इंक्लूडेड मिल जाता है। तो भाई 20,000 के अंदर एक अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगाना भाई पॉसिबल नहीं था, तो भाई मैंने इसको चूज़ किया। और भाई अगर भाई बात करूँ कि भाई Ryzen 3 2200G या फिर 3200G ऐसे प्रोसेसर मैंने क्यों नहीं यूज़ किया, वो भाई 7-8 हज़ार का मिल रहा था। और भाई 20,000 बजट के अगर मैं 50% स्पेंड कर दूँ CPU में तो बाकी चीज़ें कहाँ से खरीदूंगा। तो इसीलिए भाई मैंने वो प्रोसेसर यूज़ यहाँ पे नहीं कर पाया। अगर आपको बजट थोड़ा ज़्यादा है तो भाई आप उन प्रोसेसर को भी ले सकते, पूरा सेम बिल्ड रखना, बट आप उन प्रोसेसर के साथ भी जा सकते हो अगर आपको एक बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस या फिर बेटर परफॉर्मेंस आपको चाहिए तो। और यहाँ पे जो मैं मदरबोर्ड यूज़ करने वाला हूँ वो मदरबोर्ड होने वाला है MSI की तरफ से। और ये जो मदरबोर्ड है ये MSI का A320 Pro Max। ये जो मदरबोर्ड है ये भाई बहुत ही शानदार मदरबोर्ड है। और भाई इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से भाई सिर्फ 4,500 रुपये के आसपास आपको भाई मिल जाएगा अमेजोन में। तो भाई इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये जो मदरबोर्ड है बहुत शानदार मदरबोर्ड है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो इसका जो VRAM है एंड भाई जो चिपसेट्स है बायोस है वो बहुत ज़्यादा शानदार है। तो यहाँ पे मैंने इस मदरबोर्ड को यूज़ किया है। इसमें भाई आपको PCI स्लॉट, मतलब अगर आप बाद में कभी ग्राफिक्स कार्ड लगाना चाहते हो तो उसके लिए भी स्लॉट होगा। और साथ ही साथ भाई 2 रैम स्टिक्स लगाने की जगह होंगी। यहाँ पे मैं अगर रैम स्टिक्स की बात कर रहा हूँ तो भाई रैम यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ 8GB की DDR4 8GB की रैम स्टिक्स, जो कि भाई आने वाला है हमारा XPG एडाटा की तरफ से। भाई XPG एडाटा की तरफ से मैं 3000 मेगाहर्ट्ज़ की 8GB की DDR4 मेमोरी यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। अगर आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हो तो भाई यहाँ पे और एक रैम स्टिक्स इंक्लूड कर सकते हो। और भाई अगर आप फ्यूचर के अपग्रेडेबिलिटी की बात करो तो ये जो बिल्ड है यहाँ पे आप भाई इस मदरबोर्ड के अंदर भाई आप Ryzen 5 3500 जैसे शानदार प्रोसेसर को भी चला सकते हो बिना किसी दिक्कत के। बोर्ड है यहाँ पे भाई आपको रैम ओवरक्लॉकिंग का फीचर मिल जाता है, बट यहाँ पे आपको CPU ओवरक्लॉकिंग का फीचर नहीं मिलता। और अगर आपको भाई डिटेल में जानना है तो भाई यहाँ पे मैंने वीडियो दे रखा है आई बटन में, वहाँ से आप देख सकते हो। और भाई मैं जो सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बात कर रहा हूँ उसके लिंक्स भाई नीचे भाई डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अगर आप चाहते हो तो भाई वहाँ से देख सकते हो, क्योंकि भाई अभी ऑनलाइन मार्केट में प्राइसेस बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रही है। तो भाई नीचे भाई दिए गए अमेजोन के लिंक्स को क्लिक करके आप देख सकते हो कि भाई अभी करंट प्राइसिंग क्या चल रहा है। तो भाई यहाँ पे पावर सप्लाई में मैंने थोड़ा चिप आउट किया है। एंड भाई जेब्रॉनिक्स का एक छोटा सा पावर सप्लाई लिया है 450 वाट्स का, जो कि भाई आप इस पीसी को चलाने के लिए इनफ होने वाला है। एंड ये जो पावर सप्लाई है इसका आपको भाई 650 रुपीज़ के अंदर मिल जाता है। यहाँ पे आपको पिक्चर्स सारी दिखी रही होंगी।
एंड ये जो पावर सप्लाई है, अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप थोड़ा सा एक ज़्यादा दे के भाई एनटेक या फिर आर्टिस्ट का पावर सप्लाई ले सकते हो, जो कि भाई 2000 रुपये के आसपास मिल जाता है। तो अगर आप वो लेना चाहते हो तो भाई यहाँ पे मैंने उसका एक टोटल रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग दे रखा है, तो यहाँ से वो आप देख सकते हो, आई बटन में मैं उसका भी लिंक दे रहा हूँ। अब गाइस बात कर लेते हैं कि स्टोरेज में हम क्या करने वाले हैं। स्टोरेज में मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एक 120 GB का SSD, जो कि भाई किंगस्टन की तरफ से आता है। किंगस्टन की 120 GB की SSD भाई आपको आराम से 1600 से 1700 रुपये के मैक्स टू मैक्स मिल जाएगा अमेजोन पे। भाई नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। और गाइस यहाँ पे अगर मैं कैबिनेट की बात करूँ पर्टिकुलरली, तो भाई कैबिनेट में भाई मैं प्रेफर करूँगा कि आप भाई अपने लोकल शॉप में जाओ एंड गाइस आप 600 या फिर 700 रुपये के आसपास बहुत अच्छे थोड़े बहुत कैबिनेट्स मिल जाते हैं, आप उनको प्रेफर करो बगैर ऑनलाइन। क्योंकि भाई ऑनलाइन में आपको भाई 2000 के रुपये के आसपास 2000 रुपये के आसपास ही सिर्फ कैबिनेट्स मिलते हैं, इतने कम बजट में आपको कैबिनेट्स नहीं मिलते। अगर आप भाई ज़्यादा स्पेंड कर सकते हो तो भाई आप कैबिनेट्स ले सकते हो जिसमें RGB एंड एक्रेलिक पैनल हो। तो गाइस अगर आप ऐसा ढूंढ भी रहे हो तो भाई चिपट्रॉनिक्स का X10 भी एक ऐसा ही कुछ ऐसा ही एक बहुत ही ज़्यादा शानदार 2000 रुपये का एक कैबिनेट है, जो कि आप इस पीसी बिल्ड में यूज़ कर सकते हो। मैंने उसका पूरा डिटेल रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग दे रखा है, अगर आप भाई देखना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैं यहाँ पे आई बटन में दे रहा हूँ। तो गाइस इसी के साथ ये जो पीसी है सर, पीसी का जो बिल्ड है वो होता है समाप्त। और गाइस यहाँ पे मैं क्या क्या भाई पेरिफेरल्स यूज़ करने वाला हूँ उनके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। पेरिफेरल सेक्शन में आते ही मेरे पहला जाता है वो मॉनिटर, और मॉनिटर में मैं यूज़ करने वाला हूँ जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला एक मॉनिटर, जो कि भाई बहुत ही कम प्राइस में आपको भाई 4500 रुपीज़ के अंदर आपको मिल जाएगा। 19.5 इंचेस का मॉनिटर। अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेंड कर रहे हो तो भाई आप सैमसंग का भी एक IPS डिस्प्ले का मॉनिटर आता है, जिसका कि भाई मैं मॉडल नंबर टोटली भूल चुका हूँ भाई। और भाई इन दोनों मॉनिटर्स को आप चूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। और भाई मॉनिटर के ऊपर एक बहुत ही शानदार वीडियो आने वाली है कि भाई ये IPS डिस्प्ले, TN डिस्प्ले, VA डिस्प्ले आपको कौन सा चूज़ करना चाहिए आपके हिसाब से, आपको किसको प्रेफरेंस ज़्यादा देना चाहिए, HDMI केबल या फिर भाई आपको प्रेफर करना चाहिए एक ज़्यादा रिफ्रेश रेट वाला मॉनिटर, ज़्यादा हर्ट्ज का मॉनिटर, या फिर भाई एक ज़्यादा रेजोल्यूशन का मॉनिटर मतलब 2K मॉनिटर या फिर 4K मॉनिटर, या फिर आपको देखना चाहिए कि वो IPS है या फिर नहीं। इन चीज़ों के बारे में अभी अगर आपको कन्फ्यूजन है तो भाई चैनल को पहले कर लो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबा दो, क्योंकि भाई इस टॉपिक में बहुत ही जल्दी एक वीडियो आने वाला है। अब भाई बात कर लेते हैं भाई कि कीबोर्ड एंड माउस में हम कौन सा वाला कीबोर्ड एंड माउस यूज़ करने वाला है। और कीबोर्ड एंड माउस में हम यूज़ करने वाले हैं गाइस जेब्रॉनिक्स का एक कॉम्बो, जो कि भाई 500 या फिर 550 रुपये में आपको अमेजोन में मिल जाएंगे। ये जो कीबोर्ड एंड माउस है भाई बजट के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा शानदार है। अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेंड करना चाहते हो कीबोर्ड एंड माउस में भी और 8GB का लुक इसमें ऐड करना चाहते हो तो भाई आप ले सकते हो भाई ANTC स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला KW500। ये जो कीबोर्ड एंड माउस है उसको पर्सनली यूज़ करता हूँ, और यहाँ पे गाइज मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये जो कीबोर्ड है यही है भाई ANTC स्पोर्ट्स का KW500। इसका मैंने टोटल रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग मेरे चैनल पर डाल रखा है, तो भाई वो भी आप यहाँ पे ऊपर के आई बटन के लिंक से देख सकते हो। तो इसी के साथ इस वीडियो का समाप्त। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाली वीडियो में। टाटा, गुड बाय, सी या, हैव ए नाइस डे।